मिर्ची पाउडर किसी भी ब्रांड का हो 100% उसमें मिलावट होता ही है। तो और घर में हम मिर्ची पाउडर बनाते हैं तो घर में सभी लोगों को परेशानी हो जाती है, छींक और खाँसी आने लगती है। तो ये सब चीज़ें ना हो और मिर्ची को किस तरीके से रखें कि साल भर तक वो बिल्कुल भी खराब ना हो, किसी भी नमी वाले मौसम में, बरसात के मौसम में उसमें बिल्कुल भी फंगस ना लगे और खराब ना हो। तो ये वीडियो पूरा बिना स्किप किए देखते रहिएगा। तो सबसे पहले हम मिर्ची के डंडियों को निकाल देना है हमें और इसे या तो धूप में 1 घंटा हमें कड़क धूप में रख देना है जिससे इसका पूरा मॉइस्चर निकल जाए और अगर आपके यहाँ धूप नहीं आती है तो ये स्टेप ज़रूर देखिएगा। मैंने आधा मिर्च मैंने अलग निकाल दिया है, वो मैं गैस पे कढ़ाई में मैं उसको सेकूँगी और ये आधा मिर्च मैं धूप में रख देती हूँ। तो यहाँ पे मैं कढ़ाई गरम है, फ्लेम को बिल्कुल बिल्कुल भी लो लो फ्लेम पे रखना है और इसे 5 मिनट तक लो फ्लेम पे कंटिन्यू चलाते हुए इसको भूनना है थोड़ा कि इसके अंदर का जो मॉइस्चर निकल जाए। 5 मिनट बाद जो है ये जो है बिल्कुल ही हल्का फ़ील होने लगेगा, तो गैस को ऑफ कर देना है हमें और उसी कढ़ाई में फिर इसे कंटिन्यू चलाते रहना है, जब तक कि कढ़ाई थोड़ी-सी ठंडी ना हो जाए और उसके बाद इसे दूसरे बर्तन में हमें पलट देना है। ध्यान रखिएगा ये जो मैं चला रही हूँ गैस ऑफ है और मैं इसे दूसरे बर्तन में मैं पलट दे रही हूँ। इससे क्या होगा कि इसके अंदर का जितना भी मॉइस्चर है वो निकल जाएगा और शुरुआत में तो ये इसमें नरम रहेगा। ये देखिए यहाँ पे मैं दिखा रही हूँ, ये सारी मिर्च जो है कहीं भी थोड़ा बहुत वो हो गया है, जल गया है वीडियो शूट करते समय, नहीं तो कंटिन्यू चलाना। ये देखिए अभी तो नरम है, लेकिन 10 मिनट बाद जो है इसके अंदर का सारा मॉइस्चर निकल जाएगा ठंडा होने के बाद और ये टक की आवाज़ आएगी, इसमें टूटने की आवाज़ आएगी। इस स्टेज पे आपको मिर्च को आपको पाउडर बनाना है। तो यहाँ पे मैं थोड़े मिर्च निकाल के रख दे लेती हूँ, साबुत मिर्च जो कभी-कभी हम लोगों को ज़रूरत पड़ता है यूज़ करने तड़के में डालने के लिए। तो ये साबुत मिर्च भी आप इस तरीके से थोड़ा-सा भून के और रखेंगे, तो साल भर तक उसमें फंगस नहीं लगेगा। देखिए अगर आप बिना भुने हुए रखेंगे तो जब बरसात का मौसम आता है, नमी आ जाती है एटमॉस्फियर में, तो इसमें फंगस लग जाता है। ये देख रहे हैं? इस तरीके से फंगस ले लग जाता है। लेकिन थोड़ा-सा आप गैस पे भून लेंगे मिर्च को 5 मिनट के करीब इसके अंदर का मॉइस्चर निकाल लेंगे तो ये कभी भी मिर्च आपका खराब नहीं होगा। तो यहाँ पे जो हमने कढ़ाई में भुना हुआ था मिर्च वो उसे लेके पीसना है। अब पीसते समय क्या होता है कि इसका पाउडर जो होता है जब हम ढक्कन खोलते हैं ना तो डस्ट उड़ने लगता है और सबको छींक और खाँसी आने लगता है। तो यहाँ पे आधा चम्मच से भी कम मैंने नमक डाला है और 1 चम्मच मैंने सरसों का तेल लिया था लेकिन मैंने उसमें बचा लिया है, थोड़ा ही सरसों का तेल डालना है और पीस लेना है। ये देखिए जब उड़ के पूरा ढक्कन जो है पाउडर से भर जाता है, कुछ भी दिखता नहीं है लेकिन बिल्कुल थोड़ा-सा लगा हुआ है और ये अच्छी तरीके से पीस भी गया है। अब ये मिर्च आप रखेंगे साल भर तक ये खराब भी नहीं होगा और घर में किसी को एक छींक तक नहीं आएगी और आपकी सब्ज़ी का तेल और नमक डालने से क्या होगा कि आपकी सब्ज़ी का जो कलर है उसमें भी बहुत ही अच्छा कलर आएगा। बिना किसी मिलावट के जो कलर मार्केट से हम लोग लेके आते हैं ना तो कलर रहता है, मिलावट रहता है। अब ये देखिए जो धूप में मैंने 1 घंटे रखे थे, वो मिर्च भी बिल्कुल भी टाइट हो गया है, बिल्कुल उसका मॉइस्चर निकल गया है। इसे भी हमें सेम प्रोसेस से ही पीस लेना है। ऑप्शन आपके पास है अगर देखिए तेल और नमक थोड़ा-सा इसमें भी डाल देना है। तो अगर इस तरीके से आप मिर्ची पाउडर बनाते हैं तो घर में बिल्कुल भी किसी को छींक नहीं आएगी, आपको खुद को छींक नहीं आएगी और ना ही खाँसी आएगा और ये देखिए धूप में रखा हुआ मिर्च भी उसी तरीके से पिस गया है। जब पिस गया तो मैंने बाकी के बचे हुए मिर्च भी उसी में डाल के पीस लिए हैं। तो आपको तेल और नमक बहुत ज़्यादा डालने की ज़रूरत नहीं है और इसमें भी देखिए ये ढक्कन में ही सारा चिपक जाता है, थोड़ा बहुत जो भी उड़ता है इसका डस्ट ढक्कन में ही चिपक जाता है और ये भी देखिए कितनी अच्छी तरीके से पीस के रेडी हो चुका है और बिना कलर डाले ये मिर्ची के पाउडर का कलर जो है इतना अच्छा आएगा सब्जी में कि एक बार आप इस तरीके से मिर्ची पाउडर घर में बना के देखिए और इसे सालों साल रखिए और साबुत मिर्च को भी आप थोड़ा सा कढ़ाई में भून के रखेंगे तो सालों साल रहेगा।